जाने वाले याद कर तू आया क्यों नहीं ओ दिल तेरी हुत्ती यारा किते होरना वे तू कुड़ी हुत्ती करदा वी गौरना तेरा हंसना भी जन्नत है तेरा तावीज़ जन्नत है मुस्कुराहटों पे हो निसार उम्र के साल कितने हैं गिन के क्या करना कोई तो बता दे क्या करूं कोई बता दे क्या करूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर। आप देख रहे हैं डिजिटल सोल स्टार्ट। इस वीडियो के अंदर मैं पोको M2 Pro ये जो स्मार्टफोन है इसका साउंड क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी टेस्ट करने जा रहा हूँ एंड इसके साथ इसका माइक्रोफोन क्वालिटी कैसा है ये भी हम रिकॉर्ड करके देखने वाले हैं। तो सब कुछ जानने के लिए वीडियो को देखते रहिए। फर्स्ट पे हम सुनने वाले हैं वॉल्यूम 10% पे। अब 50%। अब 100%। अब ये पे एक वोकल वाला वीडियो टेस्ट करके देखते हैं कैसा वोकल क्वालिटी ये पे हमें सुनने को मिलता है। वॉल्यूम 30%। 48 मेगापिक्सल कैमरा, 5000 mAh बैटरी एंड स्नैपड्रैगन 720G प्रोसेसर के साथ आ रहा है ये पोको M2 Pro स्मार्टफोन। फास्ट सेल पे ये बुक किया हुआ था, अब जाके ये फोन आया। मैंने भी बुक नहीं कर पाया, मेरे भाई ने ये बुक कर दिया था। मैंने तो सोच लिया था कि अब 50% बड़ा तरीका स्कैम यहाँ पे होने वाला है, फिर पता चला ये छोटा स्कैम है। मतलब फ्लिपकार्ट पे बुकिंग स्टार्ट है और इधर फोन बनाना भी स्टार्ट है, असेंबल करना भी स्टार्ट है। तो ये नए तरीका स्कैम हमें आजकल देखने को मिल रहा है। अब 100% नहीं मिला तो फर्स्ट ही दिया गया ये किट बॉक्स। देखते इसके अंदर क्या कुछ दिया गया है। तो ये पे दिया गया ओनली एक यूजर गाइड। नेक्स्ट ये ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है, ठीक ठाक सॉफ्टनेस के साथ ही ये आता है। तो बॉक्स के अंदर हमें और कुछ देखने को नहीं मिलता। इसको साइड कर लेते और मेन फोन के ऊपर फोकस करते हैं। तो ग्लॉसी कलर के अंदर ये फोन देखने में बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, बट मुझे पता नहीं ये ग्रीन कलर लिया था और ब्लू कलर इसके अंदर बहुत ही ज्यादा रिफ्लेक्ट कर रहा है। अब इसके अंदर साउंड रिकॉर्डिंग टेस्ट करके देखते हैं इसके अंदर जो माइक हमें देखने को मिल जाता है उसमें किस तरीके का साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड कर पाता है। तो ये जो साउंड क्वालिटी आप सुन सकते हैं ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको M2 Pro स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से। तो आप समझ सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है। एंड अगर आप चाहते हैं किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका अगर मैं कंपेयर करूँ तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है 700 लाइक, तो लाइक टारगेट को जरूर कंप्लीट कर देना। अब सुन के देखते हैं। तो ये जो साउंड क्वालिटी आप सुन सकते हैं ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको M2 Pro स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से। तो आप समझ सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है। एंड अगर आप चाहते हैं किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका अगर मैं कंपेयर करूं तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है 700 लाइक, तो लाइक टारगेट को जरूर कंप्लीट कर देना। तो अब हम करने वाले इसके अंदर कुछ हिंदी धमाकेदार सॉन्ग टेस्ट। तो देखते हैं कैसा साउंड क्वालिटी पे हमें सुनने को मिलता है। जाने वाले याद कर तू आया क्यों नहीं आऊंगा मैं बोल कर ओ दिल तेरी हुत्ती यारा किते होरना वे तू कुड़ी हुत्ती करदा वी गौरना ओ दिल तेरी हुत्ती यारा किते होरना वे तू तेरा हंसना भी जन्नत है तेरा तावीज़ जन्नत है तेरा हंसना भी जन्नत है तेरा तावीज़ जन्नत। किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार। उम्र के साल कितने हैं गिन के क्या करना कोई तो बता दे क्या करूं
बता दे क्या करूं। अब फाइनल कंक्लूजन की बात करूं तो फर्स्ट ईयर पे हमने किया था NCS के गाने टेस्ट, जिसके अंदर बहुत ही बड़ी तरीका साउंड हमें सुनने को मिल गया। फर्स्ट 10% पे बहुत ही ज्यादा लो साउंड ये हमें सुनने को मिल गया, बाद में 50%, उसके बाद 100%। तो म्यूजिक वगैरह बहुत ही बड़ी तरीका सुनने को मिलता है, ट्रिबल वोकल वगैरह भी बहुत ही क्लियर मिलता है, बट लाउडनेस मुझे उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं लगा। ठीक ठाक लाउडनेस आपको मिल जाएगा ऑब्वियसली, बट जो एक्स्ट्रा लाउडनेस है वो आपको इस फोन के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट हमने किया था वोकल टेस्ट वाला वीडियो, जिसके अंदर बहुत ही बड़ी तरीका क्लियर क्रिस्टल साउंड ये हमें सुनने को मिल गया। तो कोई मूवी वगैरह देखते, कोई डायलॉग वगैरह सुनते, यूट्यूब पे कोई वीडियो वगैरह देखते, तो आपको बहुत ही क्लियर क्रिस्टल अच्छे तरीका साउंड आपको सुनने को मिल जाएगा। नेक्स्ट हमने किया था इसका साउंड रिकॉर्डिंग टेस्ट, जिसके अंदर अगर मैं Redmi Note 9 Pro Max के साथ इसका कंपेयर करूं तो इसमें भी हमें ऐसा साउंड सुनने को नहीं मिलता जैसा Poco M2 Pro में हमें मिल जाता है। तो बहुत ही बड़ी तरीका क्लियर क्रिस्टल बेस वाला साउंड ये पे रिकॉर्ड होता है। एक जैसा क्वालिटी आपको चाहिए बेस्ट क्वालिटी के अंदर, वैसा ही क्वालिटी ये पे आपको मिल जाएगा। अगर आप साउंड क्वालिटी रिकॉर्ड करते या वीडियो के अंदर साउंड रिकॉर्ड करते तो भी आपको बहुत ही बड़ी तरीका साउंड यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट हमने किया था इसका हिंदी सॉन्ग टेस्ट, उसके अंदर भी बहुत ही बड़ी तरीका लाउडनेस सुनने को मिल गया, अच्छी तरीका धमाकेदार साउंड ये हमें सुनने को मिल गया। ट्रिबल वोकल बेस वगैरह बहुत ही अच्छी तरीके से बैलेंस क्वालिटी का अच्छी तरीका धमाकेदार प्रीमियम क्वालिटी का साउंड ये पे हमें सुनने को मिल गया। ऑब्वियसली बेस मैं बोलूँगा थोड़ा सा कम सुनने को मिल गया, ट्रिबल वगैरह थोड़ा सा ज़्यादा सुनने को मिला, बट ओवरऑल एक अच्छी तरीका क्वालिटी स्टैंडर्ड क्वालिटी आपको सुनने को मिल जाएगा अगर आप कोई गाना वगैरह सुनते हो तो। अब फाइनल कंक्लूजन की बात करूँ तो बहुत ही बड़ी तरीका साउंड इससे आप सुन सकते। ऑब्वियसली कॉन्स की बात करूँ तो लाउडनेस थोड़ा सा कम है, बेस थोड़ा सा कम है, बट बहुत ही बड़ी तरीका साउंड इससे आप सुन सकते। अच्छी तरीका साउंड एनवायरमेंट वाला कंट्रोल साउंड आपको सुनने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी के अंदर इसको मैं रेटिंग करना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10।